ਸ਼ਿਕਾਰਪੁਰ ਮਾ ਖਬਰ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕਿਉਂ ਥਾ ਰਿਆਦ ਅਲੀ ਮੀਰਾਣੀ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਮੁਤਾਬਕ ਸ਼ਿਕਾਰਪੁਰ ਵਾਸੀ ਨਾਰੀ ਸਨਾ ਦੀ ਰਫੀਕ ਅਮਨ ਦੇ ਲਾੜਾਈ ਸਖਰ ਮੇ ਮੁੜੇ ਸੈਂ ਸਸੁਰ ਥਾ ਮੁਬੀਨਾ ਤੌਰ ਤੇ ਬੇਦਰਦੀ ਸਾਂ ਕਤਲ। ਖਬਰ ਮੁਜਬ ਸ਼ਿਕਾਰਪੁਰ ਵਾਸੀ ਨੌਜਵਾਨ ਨਾਰੀ ਮੁੜਸ ਐਂ ਸਸੁਰ ਥਾ 29 ਸਾਲਨ ਜੇ ਨੌਜਵਾਨ ਨਾਰੀ ਕੇ ਮੁੜਸ ਇਰਫਾਨ ਅਮਨ ਐਂ ਸਸੁ ਗੁਲਸ਼ਨ ਖਾਤੂ ਅਥਾ ਮੁਬੀਨਾ ਤੌਰ ਤੇ ਘੋਟਾ ਦੇਈ ਬੇਦਰਦੀ ਸਾਂ ਕਤਲ ਕਰੇ ਛੱਡਿਓ। ਸੰਦਸ 10 ਸਾਲਨ ਜੋ ਪੁੱਟ ਦਰਪਦਰੀ ਜੋ ਸ਼ਿਕਾਰ ਯਾਦ ਰਹੇ ਤ ਸੋਰਾਣੀ ਅਗੋ ਬਚਲ ਸ਼ਾਹ ਥਾਣੀ ਜੱਦ ਮੇ ਸ਼ਾਦੀਸ਼ੁਦਾ ਨੌਜਵਾਨ ਨਾਰੀ ਸਨਾ ਜੇ ਅਮੜੇ ਸ਼ਾਨ ਸ਼ਮਸ਼ਾਦ ਖਾਤੋ ਮੀਡੀਆ ਸਾਂ ਗਾਲੇਂਦੇ ਚੋ ਤ ਮੁੰਜੀ ਧੀਅ ਕੇ ਸੰਦਸ ਜੇ ਮੁੜਸ ਐਂ ਸਸੋ ਘੋਟਾ ਦੇ ਬੇਗੁਨਾਹ ਕਤਲ ਕਯੋ ਆਏ। ਮਾਂ ਆਲਾ ਹੁਕਮਰਾਨਾਂ ਖਾਂ ਮੁਤਾਲਬੋ ਕਰਿਆ ਥੀ ਤ ਮੁੰਜੀ ਧੀਅ ਜੇ ਕਤਲ ਜੀ FIR ਦਾਖਿਲ ਕਈ ਵਨੇ ਤ ਜੀਏ ਕੁਝ ਸਾਲ ਪਹਿਰਿਆਂ 2015 ਮੀ ਮੁੰਜੇ ਮੁੜਸ ਰਫੀਕ ਅਮਨ ਜੀ ਮਾਸਾਤ ਇਰਫਾਨ ਲਾੜਾਈ ਮੁੰਜੇ ਧੀਅ ਕੇ ਵਰਗਲਾਏ ਸ਼ਾਦੀ ਕਈ 2015 ਖਾਂ ਸਖਰ ਮੇ ਬਸਵਾੜ ਜੇ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਰਹਿੰਦੋ ਐਂ ਮੁੰਜੀ ਧੀਅ ਸਨਾ ਜੋ ਮੁੜਸ ਪੈਂਜੇ ਮਾਂ ਗੁਲਸ਼ਨ ਖਾਤੂ ਸਾਂ ਗੱਡਜੇ 26 ਅਪ੍ਰੈਲ 2024 ਤੇ ਬੇਗੁਨਾਹ ਘੋਟਾ ਦੇ ਕਤਲ ਕਰੇ ਛੱਡਿਓ। ਮਾਂ ਬਚਲ ਸ਼ਾਹ ਥਾਣੀ ਤੇ ਰੋਜ਼ ਚੱਕਰ ਪਈ ਕਾਟਿਆ ਪੁਲਿਸ ਬਦ ਛੋੜ ਕਰੇ ਪੈਂਜਾ ਕਿਸਾ ਪਈ ਭਰੇ ਪਰ ਹਿਨ ਮਹਿਲ ਤਾਈਂ ਕੇਸ ਦਾਖਿਲ ਨਥੋ ਥੇ। ਮਾਂ ਆਲਾ ਇਖਤਿਆਰ ਖਾਂ ਮੁਤਾਲਬੋ ਥੀ ਕਰਿਆ ਤ ਕਤਲ ਜੇ FIR ਦਾਖਿਲ ਕਈ ਵਨੀ ਮੁਲਜ਼ਮਨ ਕੇ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰੇ ਸਰਿਆਮ ਫਾਸੀ ਦਿਨੀ ਵਨੀ ਜੇਕਰੇ ਮੂਸਾ ਇਨਸਾਫ ਨ ਥਿਓ ਤ ਮਾਂ ਪਾਣ ਕੇ ਬਾਏ ਦੇ ਸਾਲੀ ਛੜੀਂਦਸ ਮੂਸਾ ਇਨਸਾਫ ਕੋਈ ਵਨੀ। ਸਿਜਾਵਲ ਮਾ ਖਬਰ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕਿਉਂ ਥਾ ਇਮਤਿਆਜ਼ ਮੇਮਣ ਜੇ ਰਿਪੋਰਟ ਮੁਤਾਬਿਕ ਤ ਮੀਰਪੁਰ ਬਠੋਰੋ ਸ਼ਹੀਦ ਸਾਈਂ ਹਿਦਾਇਤੁਲਾ ਲੋਹਾਰ ਜੇ ਕਾਤਲਨ ਜੀ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਲਾ ਜਸਕਮ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਸਿਜਾਵਲ ਤਰਫ਼ਾਂ ਮੀਰਪੁਰ ਬਠੋਰੋ ਮੀ ਅਲੀ ਬੰਦਰ ਖਾਂ ਜਸਕਮ ਚੇਅਰਮੈਨ ਅਸਲਮ ਖੈਰਪੁਰੀ ਜਗਵਾਣੀ ਮੇ ਰੈਲੀ ਕੱਢੀ ਸਾਈਂ ਜੀ ਐਮ ਸੈਦ ਚੌਂਕ ਤੇ ਇਤਜਾਜੀ ਮੁਜ਼ਾਹਰੋ ਕਿਉ ਵੇ ਇਤਜਾਜ ਕੇ ਖਿਤਾਬ ਕੰਦੇ ਅਗਵਾਣਨ ਚੋਇ ਤ ਸਾਈਂ ਹਿਦਾਇਤੁਲਾ ਲੋਹਾਰ ਹਿਕੁ ਉਸਤਾਦ ਸਾਂ ਗੱਡ ਪਰ ਅਮਨ ਕੌਮੀ ਕਾਰਕੁਨ ਜੰਹਿਂਖੇ ਬੇਗੁਨਾਹ ਸ਼ਹੀਦ ਕਹਿ ਵਿਓ। ਕਤਲ ਕੇ 3 ਮਹੀਨਾ ਗੁਜ਼ਰੀ ਚੁੱਕਾ ਆਹਿਨ ਪਰ ਅਞਾ ਤਾਈਂ ਕਾਤਲਨਿ ਕੇ ਗ੍ਰਿਫ਼ਤਾਰ ਨ ਕਯੋ ਵਿਯੋ ਆਹੇ। ਹਿਨਨਿ ਵਧੀਕ ਚਯੋ ਤ ਸਾਈਂ ਹਿਦਾਇਤੁਲਾ ਲੋਹਾਰ ਜੇ ਕਾਤਲਨਿ ਕੇ ਗ੍ਰਿਫ਼ਤਾਰ ਕਰੇ ਸ਼ਹੀਦ ਜੇ ਖੂਨ ਸਾਂ ਇਨਸਾਫ਼ ਕਯੋ ਵਨੀ ਖੰਬੇ ਗੁੰਮ ਕਯਲ ਸਮੂਰਨ ਕੌਮੀ ਕਾਰਕੁਨਨ ਕੇ ਆਜ਼ਾਦ ਕਯੋ ਵਨੀ। ਉਨਾਈ ਮੌਕੇ ਤੇ ਮਾਮਨ ਖਾਨ ਸ਼ੋਰੋ ਗਫੂਰ ਚਾਂਗ ਇਲਤਾਫ਼ ਚਾਂਗ ਜਸਕਮ ਨੋਮਾਨ ਸ਼ੋਰੋ ਜਸਕਮ ਕਾਦਰ ਬਸ਼ਕੋ ਜ਼ਾਵਰ ਜਸਤ ਇਮਾਮ ਬਸ਼ਕੋ ਖਾਸ ਕਰੀ ਜਿਸਾਫ ਜੇ ਨਿਆਜ਼ ਚਾਂਗ ਕਰੀਮ ਸ਼ੋਰੋ ਬੇਨ ਖਿਤਾਬ ਕਯੋ। ਨੌਸ਼ਰੋ ਫਿਰੋਜ਼ਮਾ ਖਬਰ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕਿਉਂ ਥਾ ਜ਼ੁਲਫ਼ਕਾਰ ਅਲੀ ਤਗਰ ਜੇ ਰਿਪੋਰਟ ਮੁਤਾਬਿਕ ਤ ਬਡੀਦਨ ਸ਼ਹਿਰ ਜੋ ਰਵਾਸੀ ਧਾਲੇਲਨ ਹਥਾਂ ਅਗਵਾ ਥੀ ਵਿਯੋ। ਮਗਵੀ ਜੀ ਬਾਜ਼ਿਆਬੀ ਲਾ 50 ਲੱਖ ਭੁੰਗ ਜੀ ਘੁਰ ਭੁੰਗ ਨ ਮਿਲਣ ਜੇ ਸੂਰਤ ਮੀ ਨੌਜਵਾਨ ਖੇ ਕਤਲ ਕਰਨ ਜੀ ਧਮਕੀ ਵਾਰਸਨ ਜੋ ਨੌਜਵਾਨ ਜੇ ਆਜ਼ਾਦੀ ਲਾ ਇਹਤਜਾਜ। ਖਬਰ ਮੁਜਬ ਨੌਸ਼ਰੋ ਫਿਰੋਜ਼ ਜੇ ਇਲਾਇਕੇ ਬਡੀਦਨ ਸ਼ਹਿਰ ਵੇਝੋ ਗੋਠ ਮਲੂਕ ਆਬਾਸ ਰਾਜਪੁਰ ਜੇ ਰਵਾਸੀ ਨੂਰਮੰਦ ਰਾਜਪੁਰ ਜੀ ਬਾਜ਼ਿਆਬੀ ਲਾ ਸੰਦਸ ਵਾਰਸਨ ਪਾਰਾ ਪ੍ਰੈਸ ਕਲਬ ਅੱਗੇ ਇਤਜਾਜੀ ਮੁਜ਼ਾਹਰੋ ਕਿਉ ਵਿਯੋ। ਉਨ ਮੌਕੇ ਤੇ ਅਗਵਾਣਨ ਮੁਹੰਮਦ ਹਸਨ ਰਾਜਪੁਰ ਮੁਨਵਰ ਅਲੀ ਰਾਜਪੁਰ ਉਸਤਾਦ ਸੁਲਤਾਨ ਰਾਜਪੁਰ ਇਮਤਿਆਜ਼ ਅਲੀ ਰਾਜਪੁਰ ਮੁਹੰਮਦ ਖਾਨ ਰਾਜਪੁਰ ਸਿਕੰਦਰ ਰਾਜਪੁਰ ਐਂ ਬਿਆਨ ਚੋਇ ਤ 8 ਡੀਆਂ ਗੁ ਨੂਰਮੰਦ ਰਾਜਪੁਰ ਦੋਸਤਾਂ ਜੇ ਸ਼ਾਦੀ ਦੀ ਦਾਵਤ ਤੇ ਸਖਰ ਵਣੀ ਰਹੇ ਹੋ ਤ ਰਸਤੇ ਮਾਂ ਧਾਲੇਲਨ ਖੇ ਸਗਵਾ ਕਰੇ ਵਿਆ ਹਾਣੀ ਧਾਲੇਲ ਮੋਬਾਈਲ ਫੋਨ ਜ਼ਰੀਏ ਕਾਲ ਕਰੇ ਨੌਜਵਾਨ ਨੂਰਮੰਦ ਰਾਜਪੁਰ ਜੀ ਬਾਜ਼ਿਆਬੀ ਲਾ 50 ਲੱਖ ਭੁੰਗ ਜੀ ਘੁਰ ਕਈ ਆ ਭੁੰਗ ਨਜਣ ਜੇ ਸੂਰਤ ਮੇ ਧਾਲੇਲ
कबीलन नौजवान के मारण की धमकी दिनी है। इन चयो त असा गरीब मिस्किन मानू आयो असा वट एतरा पैसा ना जो असा भंग भरे सकूं। इन सिंध हुकूमत आई जी सिंध डी आई जी सखर एस एस पी नौशहरो फेरोज ए बेन आला अमलदार का घुर कंदे नौजवान के वापस कराने में असानी मदद कई वही। बेतरफ राजपुर बिरादरी के सरदार अहमद खान राजपुर जूनियर वारसन के आथत डींदे नौजवान नूरमंद राजपुर की बाजियाबी ला भरपूर कोशिश कई वही। जैसे पुलिस मगवी के जल्द का जल्द आजाद कराण में नाकाम वही तो सजी सिंध में राजपुर बिरादरी के प्लेटफॉर्म से एहतजाज जो सड दिनों वो मटियारी में खबर शामिल क्यों था। अजीज गुल खेबर के रिपोर्ट मुताबिक शहीद उस्ताद हिदायतुल्ला लोहार के कातिल की गिरफ्तारी ला जसका मारेसर मटियारी पारा प्रेस क्लब मटियारी से एहतजाजी मुजाहरों किया वो। जसका मारेसर ग्रुप के मरकजी सड से जसका मारेसर मटियारी अगवाण ताज हैदर दुरुस अली हैदर तुर्क फुरकान तुर्क ए बेन पारा कौमी कारकुन शहीद उस्ताद हिदायतुल्ला लोहार के कातिल की गिरफ्तारी ला एहतजाजी मुजाहरों कदे शहीद उस्ताद हिदायतुल्ला लोहार के बेरामाना कतल से समूरी सिंध ए संदस न्याणियों सरापा एहतजाज आन रियासत उन कातिल की गिरफ्तारी का अना तेवस बणियल है। अगवाणन गाले नाक खून इन मुल्क के कानून आईन अदलिया मथा सवालिया निशान छे रहा है पुछी रहा है आखिर केस ती धरती से सिंध के शौर जहा एक बे पुठिया लाश खणंदा रहा से। जसका मारेसर ग्रुप शहीद उस्ताद हिदायतुल्ला लोहार के न्याणियों के इंसाफ डारण ला हर हंध एहतजाज रिकॉर्ड कराइन रहो जैसी तीन शहीद की न्याणियों से इंसाफ शहीद के न्याणियों असाजे भेनर के इंसाफ नो मिले। शिकारपुर में खबर शामिल क्यों था। रियाज अली मीरानी की रिपोर्ट मुताबिक शिकारपुर पुलिस जो डोहान खिलाफ रेट ऑपरेशन गड़ियासीन थानी इलाके वांड में डोहारन के खिलाफ कार्रवाई जारी है। एस एस पी शिकारपुर इरफान अली समूह ऑपरेशन रेट बिरोई गैंग के खिलाफ शुरू कई वही है। एस एस पी शिकारपुर ऑपरेशन की कमांड एस एस पी शिकारपुर इरफान अली पान कर रो है। पुलिस तर्जमान पुलिस ए डोहान विच में फायरिंग जो सिलसिलो जारी एस एस पी शिकारपुर जदीद मशीनरी समेत पुलिस की वही नफरी बख्तरबंद गाड़ियों में शिरकत कर रही है। एस एस पी शिकारपुर धाड़ेल थाक मुसमार क्या वह कुछ शकी मानून के गिरफ्तार किया वो है। गोला जारी है। एस एस पी शिकारपुर फरार थियल डोहार की गिरफ्तारी ला नाकाबंदी कई वही है। एस एस पी शिकारपुर डोहार के खात्मी अमन अमान की सूरताल बहाल थियण ती ऑपरेशन जारी रहो। एस एस पी शिकारपुर इरफान अली समूह नौशहरो फेरोज में खबर शामिल क्यों था। ज़ुल्फ़िकार अली तगर की रिपोर्ट मुताबिक सिंध की न्याणी परिया कुमारी की आज़ादी लाए सिंधी अदबी संगत शाख बचल मर सिंधी अदबी संगत शाख नौशहरो फेरोज सिविल सोसाइटी पारा दिला राफ्ता सेक्रेटरी एम जफर तगर यूनिस राजपुर की अगवाणी में अलावार चौक का रैली कढ़ी वही जहां शहर में थन्दे नेशनल प्रेस क्लब से पौती जिथे खिताब कदे एम जफर तगर चो तो टे साल गुजरी वया समूरी सिंध सरापा एहतजाज है। सोशल मीडिया से परिया कुमारी की आज़ादी ला रोजानो एहतजाज थियन पा पर हुकुमरान के जूं से का भी कन नथी चुरे। परिया कुमारी के जमीन गी वही आसमान गी वही। यूनिस राजपुर कामरेड मसरूर चांडियो फकीर मोहम्मद लाशारी जमीर उलुंड जी सिंध कौमी मुआद जो सिटी सदर फरीद लाशारी अतीक वस्तड़ो मुजफ्फर आबासी एजाज तगर इनायत सोलंगी बेन मीडिया से गाले असा
पाकिस्तान जो हुकुमरानन का मुतालबो आए तो फौरन परिया कुमारी के आज़ाद न किया वो तो एहतजाज जो दायरो वधाईंदासीं असो रुख नेशनल हाईवे दा हों कुछ भी थो तो उनका जिम्मेवार हुकुमरान हूँ अस हर आचर से सिविल सोसाइटी से गड अस एहतजाज जारी रखासी जैसी तीन परिया कुमारी आज़ाद नी तेसी एहतजाज जो सिलसिलो बंद न थींदो। सिजावल में खबर शामिल क्यों था इम्तियाज मेमण के रिपोर्ट मुताबिक सेहत खाते सिजावल पारा मलेरिया का बचाव ला घर घर अवामी मुहिम हलायण जो ऐलान मलेरिया काबिल इलाज बीमारी है खान से बचाव ला 13 मई का 17 मई तीन एक हफ्तो अवाम के आगाही दियण लाए सेहत खाते सिजावल जो टीमों जिले के मुख्तलिफ शहर गोठन में पहुंची मलेरिया का बचाव ला अवाम के आगाही दिनी वी उन हवाले से DHO सिजावल डॉक्टर मोहम्मद हनीफ मेमण जिले फोकल प्रिंस डॉक्टर इशफाक अहमद जाफरानी डॉक्टर अनवर मेमण मीडिया से गालेंदे तो गंदगी सबब मच्छर जो आजार वधी वयो आए अवाम टाउन इंतजामिया पेंजन घर ने घिटन के साफ रखी पीण ला साफ पानी इस्तेमाल कयो वनी मलेरिया खतरनाक होजण सा गडो काबिले इलाज बीमारी आए अवाम बुखार अचण मथे बदन जे कें भी हिस्से में सूर पवण जी सूरत में जल्द अस्पताल पहुंची पेंजी मलेरिया टेस्ट कराइन जेका दिले जे अस्पताल में मुफ्त कई वही पी इन अवाम असो साथ सिजावल दिले में मलेरिया समेत तरमूजी मर्द जो खात्मो आंदो वो। जिरका में खबर शामिल क्यों था लखा दिनों जिरकाई के रिपोर्ट मुताबिक जिरको हेल्थ सेंटर जदें का बर्फ हवाले थे तदें का दवाओं की मुकम्मल खोट आए जदें त केतर डीन का मरीज रोलड़े जो शिकार आन अस्पताल में मरीज इलाज ला अचन था पर मरीज दवा वह बगैर मोटू वन था जदें त हेल्थ सेंटर एम्बुलेंस भी गरीब मिस्किन के कम न अची सके रात जो मला बिरादरी गरीब औरत एम्बुलेंस जो तेल न मिलने कर तड़पी तड़पी फौत थी वही पेट्रोल पंप के मालिक मर्फ से लखें रुपया कर्ज होने जो कर तेल बंद कर छो जदें तुम झिरक लगे एक्सीडेंट थे कर राज गोठ के खास कैली बिरादरी जो मर्द सख्त जख्मी थी पाया जिनके भी एम्बुलेंस न मिलने कर काफ़ी वक्त हेल्थ सेंटर से रखो वो नेठ गरीब मिस्किन मानून पैंती मदद पा सूजकी कराए वकली रवाना थे रवास ने एहतजाज कदे जल्द अज जल्द मर्फ खिलाफ एक्शन खड़ी इंक्वायरी कर मर्फ में हेल्थ सेंटर जो हथ कढ़ाए जिरक हेल्थ सेंटर से इंसाफ कर वही भी सूरत में सख्त एहतजाज किया वो। ठोलावा खबर शामिल क्यों था मीर फैज़ सुमरो के रिपोर्ट मुताबिक ठोलो जिदोजहद एक्शन कमेटी शहर तरफा ठोल में मिठे पानी की स्कीम मुकम्मल न थियण करप्शन में मुलविस हथन खिलाफ प्रेस क्लब अगर 44 महीन एहतजाज जारी रखो वो उन मौके से अगवाणन मीर हसन बुरड़ो मोहम्मद बश्क बिरोही गुलाम हुसैन कंडराणी हाकिम ढूल आसिफ जोश बुरड़ो अर्ज बंगलानी बेन मीडिया से गालेंदे तो 12 साल अगु ठोल शहर के पीण के मिठे पानी की स्कीम मंजूर थी हुई जी इन महल तहर के पीण ला पानी मैसर ना ही क्यों अवाम पीण के पानी ढुक परेशान है इतना जहाँ चूडियल नुमाइंदा खामोश तमाशाई बनल जै सबब शहरी मायूस आन करपेट ठेकेदार ने मेगापुरा जिकेट वाटर सप्लाय स्कीम में रिकॉर्ड ट्रोड़ करप्शन कई है करप्शन सबब केतरे अरसे का पानी स्कीम मुकम्मल नी सी है इन नाला इख्तियार का मुतालबो कर स्कीम में करप्शन कंदड़न खिलाफ कार्रवाई करे पानी स्कीम मुकम्मल कर शहर के पीण जो पानी फराम कयो वे बी सूरत में असो एहतजाज जारी रहंदो।
सकरंड मा खबर शामिल क्यों था। काजी अली रजा सनाई जी रिपोर्ट मुताबिक त डिप्टी स्पीकर कौमी असेंबली सैयद गुलाम मुस्तफ़ा शाह जे फर्जंद ज़िला कौंसल शहीद बेनज़ीराबाद जे मेंबर सैयद शायान शाह जे हिदायतुनि ते ज़िला कौंसल नवाब शाह जे मेंबर ऐं नौजवान इताद जे वाइस चेयरमैन निसारमंद खेड़ो टाउन कमेटी सकरंड जे कौंसलरनि शौकत हुसैन कीरियो हेबत खान रिंदो ऐं सकरंड प्रेस क्लब जे अॻूणी सदर काज़ी जावेद सनाई सां गॾु टाउन कमेटी सकरंड पारां मुख़्तलिफ़ वार्डनि में पाणी जे निकाल जे नई तमीर थींदड़ लाइनुनि जो मुआइनो कयो। जॾहिं त लैलाबाद मेराण कॉलोनी ऐं तलीअ जो दौरो करे उते जे माण्हुनि जा मसला मालूम कया। आख़िर में दरगाह शहीद जियो जंग जो मुआइनो कयो, जिथे नेसारमंद खीड़ो ॻाल्हाईंदे चयो त दरगाह जे साम्हूं वारो पासो सीसी करे पको करण जो फ़ैसिलो कयो वियो आहे, जंहिंजो जल्द टेंडर जारी कयो वेंदो। हिन चयो त सैयद शायान शाह जे हिदायतुनि ते शहर जे मुख़्तलिफ़ वार्डनि जा मसला मालूम करण लाइ मुलाक़ातूं करे रहिया आहियूं। जल्द साईं शायान शाह पिण वार्डनि जो दौरो कंदो। हुन मौक़े ते इंजीनियर यामीन कुरेशी, नौजवान साफ़ी ज़ीशान सुमरो, अर्ज़ मोहम्मद चांडियो ऐं अल्ताफ़ हुसैन नक्शबंदी पिणु मौजूदु आहे। आख़िर में शहीद जी जंग जे मज़ार ते हाज़िरी भरे शहर जी सलामती लाइ दुआऊं घुरियूं वयूं।